काढ़ा बनाने के लिए एक पैन लेंगे, उसमें 2 गिलास पानी डालेंगे। काढ़ा के लिए ये काली मिर्च चाहिए, 8-10 काली मिर्च, 8 लौंग, फिर थोड़ी सी अजवाइन, तुलसी पत्ता और लगभग 1 इंच तक अदरक और 4 इलायची, सभी को डाल देंगे इसमें काढ़ा में। को कद्दूकस करके डाल देंगे। 1 चम्मच गुड़ डाल देंगे, हल्दी भी डाल देंगे और अब इसे बॉयल होने देंगे जब तक कि ये आधा ना हो जाए। 2 गिलास है तो जब तक ये 1 गिलास नहीं हो जाए तब तक हम इसे बॉयल करेंगे। कि अब हमारा काढ़ा खौल कर आधा हो चुका है। अब इसे गैस को बंद कर देंगे। अब इसे 1 गिलास में छान देंगे। इस काढ़े को कोई भी पी सकते हैं, बड़ा हो या छोटा, कोई भी पी सकते हैं। जब सर्दी खांसी रहे तो बच्चों को 1-1 चम्मच 3 टाइम पिला सकते हैं और बड़े को 2-2 चम्मच 3 टाइम पिला सकते हैं। इससे हमारी इम्यूनिटी भी बढ़ती है और सर्दी खांसी में भी फायदेमंद है।